نحمده ونصلي على رسوله الكريم respected Mr. عكاظ principal Mr. M.R.H. Azad Ajmal Foundation Colonel Sameer Kanjilal retired Academic Director Ajmal Group of Colleges Dr. Arpita Das Sofiul Ahmed Members of the Management Committee, faculty members, dear students, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And I am thankful to the management of Ajmal Law College for inviting me to deliver a talk on the Uniform Civil Code, pros and cons in a nutshell. I am also thankful to the founder of this college, of this foundation, and all the members associated with it. I would like to start with a couplet, and that is in Urdu. Ki main badshah hoon dilon ka, na shayar hoon main lafzon ka. Main badshah hoon dilon ka, na shayar hoon main lafzon ka. Zubaan bas saath deti hai. मैं बातें दिल से करता हूं. माय डियर फ्रेंड्स, लेडीज एंड जेंटलमैन, व्हाटएवर आई विल स्पीक इट विल बी फ्रॉम द कोर ऑफ माय हार्ट, बट द माइंड विल नॉट बी एब्सेंट. आई मीन, मैं जो भी बोलूंगा वो सच बोलूंगा, दिल से बोलूंगा, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि दिमाग गैर हाजिर रहेगा. बोथ द हार्ट एंड द ब्रेन विल बी प्रेजेंट in my speech. As far as this topic is concerned, Uniform Civil Code, this is legal as well as political. This topic is a legal topic. It is an article of the Constitution of India. Article 44 of the Constitution of India deals with the Uniform Civil Code. But perhaps this is the only article in the Constitution which is debatable at least before every elections and after every elections. People discuss it without knowing the implications of this act, of this article. Every political leader, social leader, community leader, and those who have say in the politics, they try to discuss this topic for their political gains. मैं ये जो कहना चाह रहा हूं वो ये है कि इस टॉपिक को आई विल स्पीक bilingual, हम दोनों जुबान में बोलेंगे, इंग्लिश में भी और उर्दू में भी. देखिए, ऐसा है कि फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल डिस्कस अबाउट द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. एज फार एज आवर कॉन्स्टिट्यूशन इज कंसर्न, दिस इज द लेंथीएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द वर्ल्ड. दिस इज ए रिटन कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द वर्ल्ड. व्हाई इट इज लेंथीएस्ट? बिकॉज द फ्रेमर्स ऑफ दिस कॉन्स्टिट्यूशन, they tried to incorporate each and every good provision of the constitutions of the world. They borrowed everything from other constitutions of the world which was necessary for new Indian constitution. Hamare framers of Indian constitution ne is baat ki puri koshish ki ki jahan tak ho sake अच्छे से अच्छे प्रोविजंस को इसमें इनकॉर्पोरेट किया जाए जो हमारे मुल्क के लिए, हमारे आवाम के लिए, हमारी जनता के लिए, हमारी पब्लिक के लिए अच्छे हो. इसीलिए लिंडियस्ट कॉन्स्टिट्यूशन. आई हैव ऑल्सो यूज द वर्ड रिटन कॉन्स्टिट्यूशन. सम ऑफ यू हु आर नॉट एसोसिएटेड विद लॉ विल बी थिंकिंग व्हाई इट इज, व्हाई शकील समदानी साहब सेड दिस, because the law should be in writing. But my dear friends,
ladies and gentlemen, as far as the British Constitution is concerned, that is unwritten. That is unwritten. Now you'll be thinking, if it is unwritten, then how the governance is going on? How my administration is going on? How the governments are elected? How they are removed? It is based on their past traditions, past practices. They are so much concerned about their past practices that they follow it more than the written constitution. Angrez itna zyada apni past practice, apne morals, apni precedents, nazeeron se mohabbat karta hai ki uska unwritten constitution hone ke bawajood wahan aaj tak koi military coup nahi hua. Army never intervened, never government was thrown. बहुत आराम से मुझे चल रहा बिकॉज दे बिलीव इन द ट्रेडिशंस ऑफ द एल्डर्स, दे बिलीव इन द प्रेसिडेंट्स ऑफ द एल्डर्स. अगेन कमिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन, तो आवर कॉन्स्टिट्यूशन इज द रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, इज द लेंथीएस्ट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द वर्ल्ड. वी हैव मेनी गुड प्रोविजंस इन दिस कॉन्स्टिट्यूशन एंड समटाइम्स इन माई पब्लिक स्पीच as well as in the classroom, I say, I give this statement that our constitution is one of the five best constitutions of the world, because we have equality before law, equal protection of laws, freedom of speech and expression, right to life and personal liberty, religious freedom, economic freedom, and so many things. Rights of minorities, rights of scheduled castes, rights of backward classes, rights of women, rights of handicaps. How the Supreme Court will be composed, I mean the composition of Supreme Court, high courts, how the government will be formed, election commissions, everything, everything which is necessary for governing a good country is available in our constitution. My dear friends, ladies and gentlemen, there are many parts of the constitution, but we have to discuss part 3rd and part 4th of the constitution. Bahut se parts hain, bahut se hisse hain, bahut se bhag hain samvidhan ke, dastoor ke, aain ke, jo bhi keh sakte hain, lekin usme part 3rd and part 4th is very essential, very necessary. हमारे हिसाब से part 3rd और part 4th बहुत important है. Part 3rd contains the fundamental rights, those rights which are fundamental for the governance of the country, which are fundamental for the public at large. And these fundamental rights, for example, I discussed, I have just taken the name of right to equality before law and equal protection of laws. This available in Article 14, that everybody is equal, whether Hindu, Muslim, Christian, Jew, Buddhist, Sikh, they are equal in the eyes of law. Whenever any matter is decided, that will be based on law, not on the basis of the caste, creed, community, religion. And similarly, there is another word, equal protection of laws, that everybody living in India will be protected equally by the state, and if any wrong is done to him, then he has all the remedies available. Then there are certain provisions in Article 15 and 16 which are made for the upliftment of backward classes, scheduled caste, women, and those classes which are not adequately represented in services and in other fields, other walks of life. Then there is very important provision, Article 19, guarantees many freedoms, including freedom of speech and expression. Article 19 mein bahut sari freedoms hain,
हिंदुस्तान के किसी हिस्से में आप रह सकते हैं, किसी हिस्से में आप जा सकते हैं, किसी हिस्से में ट्रेड कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं, सर्टेन एक्सेप्शंस के साथ, कोई पाबंदी नहीं। आप अपना कोई बिजनेस करें, किसी जगह जाएं, किसी जगह रहें, किसी जगह घूमें, कोई प्रोफेशन करें, उसमें कोई भी आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, कोई भी पाबंदी नहीं है। और फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन दैट इज वेरी नेसेसरी। आपको सब कुछ दिया जाए लेकिन बोलने की आजादी न दी जाए तो कैसा लगेगा? बहुत से जो कम्युनिस्ट कंट्रीज हैं, सोशलिस्ट कंट्रीज हैं, वहां पर सारी चीजें आप कर सकते हैं, दो चीजें नहीं है, एक तो बोलने की आजादी नहीं, फ्रीडम ऑफ स्पीच एक्सप्रेशन, और अगर है भी तो बहुत कर्टेल्ड वे में है, और इलेक्शंस में बहुत ही रेस्ट्रिक्टेड एंट्री है आपकी, यानी सब कुछ आपके पास है, आप बोल नहीं सकते। लेकिन हमारे मुल्क में फ्रीडम ऑफ स्पीच एक्सप्रेशन पूरी तरह से, ये एक अलग बात है कि समटाइम्स वी मिसयूज द फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन। देन वी हैव आर्टिकल 21, राइट टू लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी, which says that no person shall be deprived of his life and personal liberty except according to procedure established by law. यानी किसी भी शख्स को आप उसकी जिंदगी से, उसकी आजादी से महरूम नहीं कर सकते, सिवाय इसके कि किसी कानून के तहत आप कर सकते। कोई कानून आपको इस बात की परमिशन दे रहा है तभी आप कर सकते। I am not feeling well for the last 4 or 5 days. That's why I had to take medicine. I am taking water. Excuse me for this. So I was telling you that we have Article 25, 26, 27, 28, right to freedom of religion. हिंदुस्तान में रहने वाला हर शख्स अपनी choice के हिसाब से अपने मजहब पे चल सकता है, प्रोपेगेट कर सकता है और सारी चीजें कर सकता है। आर्टिकल 29 एंड 30 डील्स विद द कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स। आर्टिकल 30 इज एक्सक्लूसिवली रिजर्व फॉर द माइनॉरिटीज, दे मे बी मुस्लिम, मे बी नॉन मुस्लिम। हूसोएवर इज कवर्ड अंडर आर्टिकल 30, आई मीन इज ए माइनॉरिटी, दे कैन एस्टैब्लिश एंड एडमिनिस्टर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस ऑफ देयर चॉइस। Then under Article 32, if any of these freedoms is curtailed or violated by the state, then a person can go directly to the Supreme Court. ये in nutshell मैंने आपको part 3 बता दिया। And part 4th, as far as part 4th is concerned, that is the directive principles of state policy. और उसी में Article 44 आता है, Uniform Civil Code. Uniform Civil Code कहाँ पर आता है? Directive principles of state policy. DPSP. What are these? These are the directives for the good governance of the country. These are the directives for the good governance of the country. But they are not enforceable by court of law. Gaur kijiyega. These are the directives for the good governance of the country, but they are they cannot be enforced by the court of law. A general rule hai. This is general, but we have seen many times that the court has said, I mean the apex court, the Supreme Court has said that they can be enforced by the court of law. Their provisions have been enforced by the judgments of the Supreme Court. But in principle, they are non-justiciable. Similarly, Article 37 of the Indian Constitution, which is also in the directive principle, says that if there is a conflict between fundamental rights and the directive principle, then fundamental rights shall prevail. Yani agar do provision, ek fundamental right ka, ek directive principle ka, collide karta hai, takrata hai, to
हर हाल में फंडामेंटल राइट्स जीतेगा. दिस इज द अरेंजमेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट. नाउ कमिंग टू द डायरेक्टली कमिंग टू द दिस वाज द बैकग्राउंड. क्योंकि अगर आप बैकग्राउंड नहीं बताएंगे किसी चीज का और डायरेक्टली उस पर आ जाएंगे तो समझ में नहीं आएगा. ये बिल्कुल वही बात है कि पहले हमको जमीन हमवार करनी पड़ती है. ये थोड़ा सा टाइम मैंने आपका लिया जस्ट टू टेल यू द बैकग्राउंड ऑफ आर्टिकल 14 आर्टिकल 44 एंड द रिलेशनशिप बिटवीन फंडामेंटल राइट्स एंड द डायरेक्टिव प्रिंसिपल. ये बिल्कुल ऐसी ही बात है कि अगर आप खेती करने जा रहे हैं, इफ यू आर गोइंग टू फॉर फार्मिंग, तो आप पहले मिट्टी को बराबर करेंगे, मिट्टी को खेत को साफ करेंगे, फिर उसको गोड़ेंगे, फिर उसके बाद उसमें नमी करेंगे और नमी के बाद बीज डालेंगे. अगर आप डायरेक्ट जो पक्का फर्श है, टाइल्स है, उसके ऊपर दाना फेंक दें, बीज फेंक दें, तो क्या फसल उगेगी? नहीं, इम्पॉसिबल. तो इसी तरह से मैंने ये 10 मिनट्स जो आपके लिए, दैट वॉज, मैं उस ग्राउंड को बना रहा था. I was preparing that ground where we can understand what is Uniform Civil Code, what are the prospects of the Uniform Civil Code, and what is the problem. What does Article 44 say, my dear friends? The state shall endeavor to secure for the citizens a Uniform Civil Code throughout the territory of India. The state shall endeavor to secure for the citizens a uniform civil code throughout the territory of India. यानी हुकूमत ये कोशिश करेगी. The word endeavor has been used. हुकूमत इस बात की कोशिश करेगी कि पूरे मुल्क में यूनिफॉर्म सिविल कोड हो जाए, यकसा सिविल कोड, समान आचार संहिता, नागरिक संहिता, यूनिफॉर्म सिविल कोड. तो देयर आर थ्री मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड्स. द स्टेट शैल एंडीवर. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एंडीवर, माय डियर फ्रेंड्स? एंडीवर का मतलब उर्दू में, हिंदी में होता है कोशिश करना, प्रयास करना. आई एम गिविंग यू टू एग्जांपल्स ऑफ प्रयास. Endeavor. Suppose you want to marry a girl. Then there are two ways to marry that girl. You may go to his parents, her parents, and say, "Sir," to his father, to her father, "Sir, I am a very good-looking man. I am very smart. I am very handsome. I earn 2 lakh rupees per month. I am the only child of my family, in my family. I have no liabilities. There are 2 servants at my home. I'm in the parental home. One with me. I have 1 car and 2-3 flats. I want the hand of your daughter. I want to marry your daughter." Yani you will try your best to convince the parents of the daughter, including the daughter, that you are very good, you are very fit for marrying her. आप पूरी कोशिश करेंगे उसके माँ को, बाप को, लड़की को भी कन्विंस करेंगे कि देखो भाई, मैं इतना अच्छा हूँ, मैं इतना खूबसूरत हूँ, मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ, मैं इतना क्वालिफाइड हूँ, मैं इतने पैसे कमाता हूँ और मेरे पास मकान भी है, नौकर भी है, तुम्हारी बेटी ऐश करेगी, बहुत आराम से रहेगी, वो जब चाहे घर जा सकती है, आप भी चाहें तो बेटी के साथ रह सकती. This is one form, one way of endeavor. एक समझ में आ रही है ना बात? मैं बहुत ठहर के प्राप्त हुआ डिस्कस करूँ एक लेमैन की तरह, क्योंकि इसमें बहुत से लोग लॉ पे नहीं होंगे. देर मे बी मेनी स्टूडेंट्स, मेनी टीचर्स, मेनी अदर पर्सन हु डोंट नो द लॉ, तो उनके लिए भी मेरा लेक्चर है. इट्स नॉट ओनली फॉर लॉ मैन. अजमल लॉ कॉलेज के लोगों के साथ साथ जो लोग लॉ कॉलेज के आसपास रहते हैं, जो लॉ कॉलेज से जुड़े हुए हैं, जो लॉ कॉलेज से मोहब्बत करते हैं, अजमल फाउंडेशन से मोहब्बत करते हैं, अजमल साहब से मोहब्बत करते हैं,
उन सब लोग हॉस्टल में जुड़े हुए हैं, एक बड़ी तादाद जुड़ी हुई। तो दिस इज वन फॉर्म ऑफ वन कैटेगरी ऑफ इंडिया। अदर कैटेगरी क्या है कि आपने लड़की को किडनैप किया, मंदिर से पुजारी को किडनैप किया, प्रीस्ट को मंडप में ले गया है, दोनों के कनपट्टी पे रिवॉल्वर रखा और पंडित से कहा कि जल्दी जल्दी फेरे करवाओ वरना तुम्हें शूट कर दूं। दिस इज ऑल्सो एन इंडिविजुअल माइक्रोफेस। ये भी एक कोशिश है, लेकिन द फर्स्ट वन, द फर्स्ट इंडिविजुअल वॉज लॉफुल एंड द सेकेंड वन इज अनलॉफुल। जो कह रहा हूं उसे कागजों में मत रखना, जो कह रहा हूं उसे कागजों में मत रखना। मैं किताब नहीं जहन की तलाश हूं। आई एम श्योर माई डियर फ्रेंड्स, लेडीज एंड जेंटलमैन, बॉयज एंड गर्ल्स, डेलीगेट्स, अब मुझे कम से कम शकील समदानी को इस बात का पूरा यकीन है कि लव्स इंडीवर का मतलब आप हमेशा याद रखें। What is the meaning of lawful endeavor? What is the meaning of unlawful endeavor? The Uniform Civil Code, बड़ी बारीक बात कह रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट बात कह रहा हूं, बहुत कम लोग इस डिफरेंस को बता सकते हैं। आज के बाद हो सकता है सुनने के बाद लोग बताने लगे कि lawful और unlawful endeavor की बात हो रही है। The first one where persuasion was there, where negotiation was present, that was lawful endeavor, and constitution will never permit any unlawful endeavor. At least constitution of India, which I say is one of the best constitutions of the world, will never say anything as unlawful endeavor. Our constitution will not encourage unlawful endeavor. It will always encourage lawful endeavor. It is the Uniform Civil Code. What does it mean? इसके दो मतलब हो सकते हैं। There may be two answers of this. Uniform Civil Code. That there will be a uniformity within the community. And another explanation of this, these words, uniform civil code, three words, is that there will be a uniform pattern of civil code, and it will be applied on every community, Hindu, Muslim, Christian, Jew, Sikh, Jain, हर जगह ये apply होगा। दो मतलब मिलते हैं। और civil का क्या मतलब हुआ? Civil matters means marriage, dower, divorce, parentage, legitimacy, waqf, will, guardianship, inheritance matters, ये सारी चीजें जो है सिविल कोड में आई। मैंने तीन बातें बताई कि कॉन्स्टिट्यूशन का अरेंजमेंट क्या है, फंडामेंटल राइट्स और उसका क्या फर्क है, एक्टिव प्रिंसिपल्स में क्लैश होता है, तीसरा आपको मतलब बताया, और चौथा ये बताया कि अगर क्लैश हो जाए तो आर्टिकल 37 ये कहता है कि इफ देयर इज अ क्लैश, इफ देयर इज अ कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी एंड फंडामेंटल राइट्स, इन दैट सिचुएशन फंडामेंटल राइट शैल प्रीवेल। अब मैं आता हूं आपको यह बताने के लिए कि आर्टिकल 25 क्या कह रहा है। आर्टिकल 25 ये कह रहा है, सब्जेक्ट टू पब्लिक ऑर्डर एंड मोरलिटी एंड टू द अदर प्रोविजंस ऑफ दिस पार्ट, ऑल पर्संस आर इक्वली एंटाइटल्ड टू फ्रीडम ऑफ कॉन्शियंस एंड द राइट फ्रीली टू प्रोफेस, प्रैक्टिस एंड प्रोपेगेट रिलीजन। यानी सब्जेक्ट टू अदर प्रोविजंस ऑफ दिस कॉन्स्टिट्यूशन, ऑल पर्संस लिविंग इन इंडिया दे आर इक्वली एंटाइटल्ड
टू फ्रीडम ऑफ कॉन्शियंस एंड राइट टू फ्रीली प्रोफेस नंबर वन, प्रैक्टिस नंबर टू एंड प्रोपेगेट नंबर थ्री। यानी हिंदुस्तान में रहने वाले हर शख्स को इस बात की आजादी है कि वो किसी भी मजहब को फॉलो करे, किसी भी मजहब को प्रोफेस करे, प्रैक्टिस करे और प्रोपेगेट करे। क्लियर नहीं बात यहां? अब हम लोग क्या गलती करते हैं, कभी कभी आप न्यूज पढ़ते होंगे कि फला आदमी पकड़ा गया है और वो अपने मजहब का प्रचार कर रहा था, he was propagating his religion। My dear friends, वो तो सही काम कर रहा था, he was doing a lawful endeavor because constitution of India under article 25 clause 1 says that he can freely profess, practice and propagate religion। अब आप कहेंगे कि why our framers of the constitution they put this clause into the constitution। इसके दो मकसद हो सकते हैं, there might be two reasons। एक तो ये कि अगर किसी मजहब में कोई कमी होगी, if there is any shortcomings in a religion, suppose that religion does not give women more powers, equality treats equality to the children, to the women, to other caste class, then either that religion will perish or that will improve the situation, they will improve their laws। और एक दूसरा मतलब यह है कि the same thing is given in other countries also, in most of the countries freedom of religion is available, so how in the 20th century and now we are living in 21st century this will happen that India will not give this freedom in its country and will take that freedom in USA, UK, Europe, New Zealand, Africa। ये कैसे हो सकता है? Now we are a global village, we are governed by international law, so we cannot live in isolation। That's why our very far-sighted freedom fighters, members of the Constituent Assembly, Dr. Bhimrao Ambedkar sahab and all learned persons who were associated with the constitution, they incorporated it in our constitution, unhone freedom of religion ko rakha। Ab isme jo mamla uniform civil code pe aata hai wo ye hai ki maan lijiye muslims ye kehte hain ki marriage law ya divorce law ya dower law agar aap dusra karenge तो दैट विल वायलेट अवर रिलीजियस फ्रीडम। वो ये कह रहा है कि इफ द गवर्नमेंट इंप्लीमेंट्स एनी अदर लॉ दैट मे गो अगेंस्ट अवर शरीयत बेस्ड लॉस दैट इज कुरान एंड सुन्नत एंड वी विल नॉट एक्सेप्ट इट, तब क्या सिचुएशन बनेगा? इफ देयर इज अ क्लैश बिटवीन आर्टिकल 44 and article 25 then definitely article 25 shall prevail। ek aur baat main aapko batana chahta hu, kuch log kehte hain ki sahab supreme court ne kaha hai, sometimes political leaders say ki supreme court ne kaha hai, wo bilkul jhoot bolte hain, either they are liar liar और दे आर इग्नोरेंट, वो जाहिले मुतलक हैं, उन्हें नहीं मालूम, उन्हें पता ही नहीं इस बात का। सुप्रीम कोर्ट के मैं 5 जजमेंट ले रहा हूं बस, ड्यू टू द पासिटी ऑफ द टाइम आई कैन स्पीक फॉर आवर्स एंड आवर्स, लेकिन सुनने की भी लिमिट होती है और बोलने की भी लिमिट होती है। मैं आई डोंट वॉन्ट टू टेस्ट द पेशेंस ऑफ एवरीबडी, ऐसे बहुत अच्छी बड़ी तादाद में लोगों ने ज्वाइन कर रखा है, आई एम हैप्पी।
that large number of people they have joined it. Or Akkas Ali Sahab, he has promised me that in the evening he will upload the entire program, the CD on YouTube, and will send one CD to me so that I may also upload it. So those who are left, who are unable to join, they can watch this program, I mean my lecture, on YouTube, and you can verify it from the principal of the college and other persons associated with this program. Now I am taking only 5 cases. Number 1 case is Muhammad Ahmed Khan versus Shahbano Begum, 1985, page 945. Then another case is Jordan Dingde versus SS Chopra. Jordan Dingde versus SS Chopra, 1985. The third one is Sarla Mudgal versus Union of India. Sarla Mudgal versus Union of India, 1995. Then the fourth one is Ahmedabad Women Action Group versus Union of India, 1997. And the fifth one is Lily Thomas versus Union of India, 2000. Uske baad bhi ek do cases aaye hain, lekin takriban waise hi. In 5 cases mein agar aap jaye, to number 1 case related to, I mean, the Shahbano case, it is a very famous case. All the law knowing persons, students of law, would be knowing about this case. This was a case of maintenance of Muslim divorce. Her husband, Shahbano's husband, had divorced her. And very brief, she went to the Madhya Pradesh High Court. A decree was passed in her favor, 179 rupees 2.5 paisa. Monthly allowance was given to her. Muhammad Ahmed Khan, who was a wealthy lawyer, who was a wealthy man, who was a good lawyer, he approached the Supreme Court against this decision. वो Supreme Court चले गए कि ये जो maintenance Shahbano Begum को दिया गया है वो इस्लामी कानून के खिलाफ है, और इस्लामी कानून के हिसाब से औरत को सिर्फ इद्दत की मुद्दत तक maintenance दिया जा सकता है. सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर जो जजमेंट दिया वो तो दिया ही, उसको मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूं बिकॉज वी आर नॉट डिस्कसिंग मेंटेनेंस ऑफ मुस्लिम डिवोर्स. चेंज कर सकते हैं, बंद कर. तो लेकिन उसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने कहा, बड़ी नाराजगी का इजहार किया, बहुत नाराज हुआ सुप्रीम कोर्ट, और ये कहा कि यूनिफॉर्म सिविल कोड क्यों नहीं हुआ अभी तक, और इसको किया जाना चाहिए, इसको किया जाना चाहिए. दूसरे केस में क्या था, जॉर्डन दिंगदे वर्सेस एसएस चोपड़ा. देयर वाज अ क्रिश्चियन लेडी एंड ए सिख मैन, ये दोनों आईएएस थे, हो सकता है ड्यूरिंग ट्रेनिंग और आफ्टर दैट आपस में लव एंड अफेक्शन हुआ एंड दे गॉट मैरिड, उन्होंने शादी कर ली. शादी के बाद उस क्रिश्चियन लेडी ने इल्जाम लगाया, शी पेटिशन द सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक मामला गया, कि द हस्बैंड ऑल्दो ही इज नॉट इंपोर्टेंट, ऑल्दो he is not important, but he is unable to satisfy her. वो important तो नहीं है, लेकिन sexually and physically वो satisfy नहीं कर पा रहे हैं. इसलिए उस खातून ने कहा कि मुझे divorce चाहिए, मुझे divorce चाहिए. But unfortunately, there was no provision of divorce in Christian law. On that ground, importance of the husband or weakness of the husband. उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि there should be a supreme uniform civil code. अभी सुनते जाइएगा, अभी कंक्लूड करूंगा तो समझ में बात आएगी. अभी तो बेयर फैक्ट्स में बता रहा हूं, बेयर फैक्ट. तीसरा केस था सरला मुद्गल वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया.
इसमें बंगाल की कई औरतें थी, कलकत्ता की कई औरतें थी, हिंदू औरतें, देर आर फ्यू हिंदू लेडीज हु ऑल ऑफ देम वेर मैरिड। उनके हस्बैंड्स ने दूसरी शादी कर ली मुसलमान होने के बाद, दे कन्वर्टेड टू इस्लाम एंड मैरिड अनदर मुस्लिम लेडी, बट दे डिडंट डिवोर्स देयर वाइफ्स, हिंदू वाइफ्स। दीज हिंदू हस्बैंड्स दे गॉट कन्वर्टेड टू इस्लाम, मैरिड मुस्लिम वीमेन एज सेकंड वाइफ, बट दे डिडंट डिवोर्स देयर फर्स्ट वाइफ, आई मीन द हिंदू वाइफ। अब उसके बाद जो मामला हुआ, इनके मैटर को कल्याणी इज ए संस्था, इज एन ऑर्गेनाइजेशन विच टुक अप द मैटर एंड द मैटर वेंट टू द सुप्रीम। जस्टिस कुलदीप सिंह वाज़ द जज, उन्होंने इस फैसले को किया। जस्टिस कुलदीप सिंह ने इसमें ये डिक्लेयर किया कि दे वर हेल्ड गिल्टी ऑफ बाइगेमी बिकॉज एज ए हिंदू दे कुड नॉट मैरी टू वाइफ्स, टू वुमेन एट ए टाइम, एंड दिस वॉज डिक्लेयर्ड एज ए शैम ट्रांजेक्शन, SHAM। अर्पिता दा, अक्कास अली और आपके टीचर्स वगैरह स्टूडेंट समझ रहे होंगे, शैम ट्रांजेक्शन, दिखाने के लिए झूठा ट्रांजेक्शन, आंखों में धूल झोंकने के लिए, क्योंकि उन्होंने अपनी पहली बीवियों को तलाक नहीं दी थी। अगर वो तलाक दे देते, डिवोर्स कर देते, तो ये नौबत नहीं आती। जस्टिस कुलदीप सिंह ने इसमें कहा वही बात जो दोनों में आ रही थी, किस अभी तक गवर्नमेंट ने यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू क्यों नहीं किया, एंड जस्टिस कुलदीप सिंह द ऑनरेबल जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट डायरेक्टेड द इंडियन गवर्नमेंट टू फाइल एफिडेविट बाई अगस्त 1996 इंडिकेटिंग द स्टेप्स टेकन बाई इट बाई द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। जस्टिस कुलदीप सिंह ने अपने जजमेंट में भारत सरकार को इस बात के लिए पाबंद किया कि वो अगस्त 1996 तक सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट दाखिल करे और ये बताए कि यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू करने के सिलसिले में उसने क्या क्या काम किया। ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उसका जवाब दिया कि न तो हमने अभी तक सुप्रीम कोर्ट को लागू किया है, नहीं लागू करने का इरादा है। अब आप सोचेंगे कि शकील संधानी साहब क्या बात बता रहे हैं, क्यों नहीं इरादा है? इसलिए कि वी हैव सेपरेशन ऑफ पावर, वी हैव अडॉप्टेड द थियोरी ऑफ सेपरेशन ऑफ पावर। हमने सेपरेशन ऑफ पावर की थियोरी को लिया है, उसमें एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर और जुडिशरी अपने अपने दायरे में काम कर सकते हैं, कोई किसी के ज्यूरिडिक्शन में दाखिल नहीं होगा। और चूंकि यह मामला गवर्नमेंट से ताल्लुक रखता है, इट रिलेट्स टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, इट रिलेट्स टू द पार्लियामेंट, दैट्स व्हाई सो फार द पार्लियामेंट हैज नॉट डिसाइडेड टू इंप्लीमेंट यूनिफॉर्म सिविल कोड। और उन्होंने कहा कि नहीं, हमें ऐसा करने का कोई मूड है, कोई इरादा है, यह भी सुन लीजिए। उसके बाद दो बड़े इंपॉर्टेंट जजमेंट आते हैं, अहमदाबाद वीमेन एक्शन ग्रुप एंड लिली थॉमस केस। इन अहमदाबाद वीमेन केस एंड लिली थॉमस केस, अहमदाबाद वीमेन केस में एक पिटीशन आई कि बोथ शिया एंड सुन्नी लॉ ऑफ इस्लाम दे डिस्क्रिमिनेट वीमेन इन प्रॉपर्टी मैटर्स एंड इन फैमिली मैटर्स। शिया और सुन्नी लॉ दोनों ही डिस्क्रिमिनेट करते हैं अपनी औरतों के खिलाफ, इसलिए इन दोनों को, शिया और सुन्नी लॉ को स्क्रैप किया जाए, फैमिली लॉ को, और एक यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू किया। तो सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा लैंडमार्क जजमेंट दिया और उसका नटशेल में एक जुमले में जवाब यह है कि द रेमेडी डज नॉट लाई इन सुप्रीम कोर्ट, इट लाइज समवेयर एल्स। रेमेडी सुप्रीम कोर्ट में नहीं है इसकी, इसका मदावा सुप्रीम कोर्ट में नहीं है, ये कहीं और है, यानी लेजिस्लेचर में है, पार्लियामेंट में। यानी जो बातें आप कह रही हैं, ये हमारे दायरे अख्तियार से, हमारे ज्यूरिसडिक्शन से बाहर है। ये ज्यूरिसडिक्शन इसका है, पार्लियामेंट का, पार्लियामेंट जब चाहेगी करेगी। एंड द सेम रूलिंग वॉज गिवेन बाई द सुप्रीम कोर्ट इन लिली थॉमस केस
इन 2000 में सुप्रीम कोर्ट ने फिर यही बात कही कि ऐसी कोई भी बात अगर हो तो उसके लिए सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा आप ना खटखटाएं, बल्कि उसके लिए आप पार्लियामेंट में जाएं। माय डियर फ्रेंड्स, आई एम गोइंग टू कंक्लूड ऑल दिस फाइव केसेस। देखिए, जुडिशरी का एक सीधा सीधा सा रूल है, रूल यह है कि जो मुद्दा हो, व्हाट इज द इश्यू, उसी पे आपको वर्डिक्ट देनी है। मुद्दा पहले केस में था मेंटेनेंस ऑफ मुस्लिम डाइवोर्सी, उस पर फैसला दिया कोर्ट ने, लेकिन ओबिटर में इसको भी कह दिया, लेकिन ओबिटर में इसको भी कह दिया। तो मुद्दा वहां मेंटेनेंस ऑफ मुस्लिम डाइवोर्सी था, लेकिन आप कोर्ट क्या कर रहे हैं, यूनिफॉर्म से। नंबर टू केस में मैटर था इंपोर्टेंसी ऑफ द हस्बैंड, देयर वाज नो रेमेडी इन क्रिश्चियन लॉ, आपने फौरन कह दिया देयर शुड बी यूनिफॉर्म सिविल कोड। जैसे यूनिफॉर्म सिविल कोड आने के बाद इंपोर्टेंट आदमी इंपोर्टेंट हो जाएगा, यानी कमी किसी और लॉ में है, आप इधर उसको। इश्यू क्या था, डिवोर्स ऑन द बेसिस ऑफ वीकनेस ऑफ द हस्बैंड, और आपने फैसला दिया इसके ऊपर। तीसरा केस था बाइगेमी ऑफ द हस्बैंड, दैट वाज पनिशेबल अंडर हिंदू लॉ, बट अगेन द जस्टिस कुलदीप सिंह स्पोक, ही कैन स्पीक, ए जज कैन स्पीक बाय वे ऑफ ओबिटर, बाय वे ऑफ रेफरेंस, बट द मेन इश्यू वॉज नॉट द यूनिफॉर्म सिविल कोड। What I am saying, the issue was the bigamous marriage of Hindus. Obiter tha unka, reference ke taur pe judge bol sakta hai apne point ko kehne ke liye. Lekin jab, aur in dono cases mein, Ahmedabad Women Association's case 1997 and Lily Thomas case mein, Supreme Court ne clear kaha, clear, padh lijiye. Abhi jaake AIR khol lijiyega, ab to net pe har cheez available hai. पढ़ लीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि रेमेडी सुप्रीम कोर्ट में नहीं है, रेमेडी लाइज समवेयर एल्स, दैट इज द पार्लियामेंट। तो अब ये बात मेरे अजीज साथियों क्लियर हो गई, नाउ इट इज क्लियर दैट सो फार सुप्रीम कोर्ट हैज नॉट गिवन एनी क्लियर कट डायरेक्टिव अबाउट द इंप्लीमेंटेशन ऑफ यूनिफॉर्म सिविल कोड। हूवर कोर्ट्स इट, जो भी कोर्ट करता है, especially the political leaders, either they are unaware about these rulings, either they don't know law, or they try to take political mileage by using the word uniform civil code, which is not good for a healthy democracy. Achhi democracy mein aisi baatein kamzor karti hain desh ko, hame desh ko strong karna hai. Ye hamara mulk, it's our country. We have born here, we will die here, we have to live here. We should not do anything which is injurious to the health of the country, health of the nation. Hum sab ki collective zimmedari hai ki mulk ke liye jitna ho sake hum kare. Hum number one banaye mulk ko world mein, hum super power banaye hum world mein. We have a social responsibility also as a citizen of this country, as a proud citizen of this country. I request all the political leaders not to tell a lie to the public that is gradually harming the nation, harming the society. No need to get any dependency, any dependency, the minor sex of the country, the minor sex of the country. Am I audible? Yes, sir. Yes, sir.
removed me from, there was some hacker who did it. So friends, I was telling you that as far as the Supreme Court judgments are concerned, they have not given anything clear-cut verdict about the implementation. Now coming to the debate of the Constituent Assembly. Constituent Assembly mein debate jo hui, usme kya hua? When it was debated in the Constituent Assembly, my dear friends, there were heated exchanges between the members. Bahut zabardast discussion was Constituent Assembly. Aur the proponents of UCC and the opponents of UCC, they were both adamant कि इसको होना चाहिए और एक ग्रुप ने कहा कि इसको नहीं होना चाहिए. मुस्लिम मेंबर्स ने कहा कि साहब आप मुस्लिम्स को एक्सक्लूड कर दीजिए बिकॉज वी फॉलो इन फैमिली मैटर्स शरीयत बेस्ड लॉ, दैट इज द लॉ बेस्ड ऑन कुरान एंड सुन. अदर मेंबर्स से दैट इट इज वेरी नेसेसरी फॉर नेशनल इंटीग्रेशन, ये नेशनल इंटीग्रेशन के लिए बेहद जरूरी है, इट विल इंप्रूव, इट विल कंसोलिडेट, इट विल स्ट्रेंथन द नेशनल यूनिटी. जब बहुत डिस्कशन हुआ और कोई फैसला नहीं हुआ, देन द चेयरमैन ऑफ द ड्राफ्टिंग कमेटी डॉक्टर अंबेडकर ही इंटरवीन दिस मैटर एंड ड्यू टू हिज इंटरवेंशन दिस आर्टिकल वॉज पास्ड. Previously, this was Article 35 in the Constituent Assembly. Then after that, it became Article 44. And at that time, my very dear participants, delegates, Dr. Ambedkar said that this will not be imposed on any community by force. इसको हम force के through नहीं use करेंगे. We will not use force as far as the uniform civil process. And there is a very important quotation available in all the books everywhere that will be a mad government which will enforce uniform civil code by force. Very important, that will be a mad government which will enforce uniform civil code by force. I have already told you the meaning of the word endeavor, lawful endeavor. This was the assurance given by the Dr. Ambedkar, the great architect of India, Constitution of India. He has given this assurance, and after that, this was passed. One more thing, my dear friends. There is a popular belief that the Muslims are against uniform civil code. No. This is wrong. Go to the 1955. When Hindu Code Bill was being passed, Hindu Marriage Act, Hindu Divorce Act, Parentage Act, Maintenance Act, blah, blah, blah. When this Hindu Code Bill was being passed, it was opposed by many important persons of India. It was opposed by the majority because that was going to encroach many important laws, spiritual laws, religious based laws, and then the President of India had to intervene. He refused to sign the original draft, returned it to the government. Then certain amendments were made in the original draft, and you will find in Hindu Code Bill everywhere that word custom was used. कि अगर कस्टमरी लॉ कहीं चल रहा है तो दिस प्रोविजन विल नॉट अप्लाई. तो इससे काफी हद तक जो क्लासिकल हिंदू लॉ था दैट वॉज रिटेन्ड इन द न्यू हिंदू कोड लॉ. प्रोफेसर कुसुम इंडियन लॉ इंस्टीट्यूट में एक जमाने में थी, बहुत अच्छी किताब लिखी है उन्होंने, हिंदू लॉ के ऊपर लिखी है, इनहेरिटेंस पे, प्रोफेसर कुसुम KUSUM, उनकी किताब पढ़िए, राइटर्स पढ़िए. उन्होंने बहुत खुद ही लिखा है कि अभी भी जो हिंदू लॉ है उसमें अच्छा खासा डिस्क्रिमिनेशन है.
खास तौर से प्रॉपर्टी के मामले, धीरे धीरे वो दूर हो रहे हैं, कहीं सुप्रीम कोर्ट दूर कर रहा है, कहीं हाई कोर्ट दूर कर रहा है, कहीं लेजिस्लेशन दूर कर रहा है। लेकिन अगर आप कहें कि 100% पैरिटी है, 100% इक्वलिटी है, तो वो पॉसिबल नहीं है और वो है नहीं। और जब भी कोई चीज इसमें चेंज होने की होती है तो सारी कम्युनिटीज इसकी मुखालफत करती है, एवरी कम्युनिटी इसकी मुखालफत करती है ऑन वन ग्राउंड और अदर। तो ये कहना मुनासिब नहीं है कि कोई पर्टिकुलर कम्युनिटी है उसको मुखालफत करती है, तकरीबन हर कम्युनिटी इसकी मुखालफत करती है। बिकॉज रीजन सुनिए, क्या रीजन ये है, दी सिविल मैटर्स, मैरिज, डावर, पैरेंटेज, दीज आर पर्सनल मैटर्स, ये सिविल मैटर्स हैं, द पीपल आर वेरी सेंसिटिव अबाउट दीज मैटर्स, दे आर बींग गवर्न बाई देयर रिलीजियस लॉस, वेदर इज ए मुस्लिम, इज ए हिंदू, इज ए क्रिश्चियन, वो उसको छोड़ने को बड़ी मुश्किल से तैयार होते हैं। वी हैव सीन दिस इन ट्रिपल डिवोर्स, सुप्रीम कोर्ट के इंटरवेंशन के बाद ट्रिपल डिवोर्स को इलीगल डिक्लेयर किया गया, अनलॉफुल डिक्लेयर किया गया, इनवैलिड डिक्लेयर किया गया। तो जो रिलीजियस मामलात होते हैं उसमें पब्लिक बहुत सेंसिटिव होती है, उनको एट वन स्ट्रोक चेंज करना बहुत मुश्किल होता है, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू चेंज इन वन स्ट्रोक, ग्रेजुअल प्रोसेस होता है। अंबेडकर साहब का यही कहना था कि धीरे धीरे जब कम्युनिटी के अंदर से बात उठेगी, कम्युनिटी इटसेल्फ विल से कि वी वांट चेंज, उस वक्त हम चेंज करें। लेकिन कोई चीज इंपोज कर देना, जबरदस्ती इंपोज कर देना, दैट विल बी इंजूरियस फॉर नेशनल यूनिटी एंड हेल्थ, वो तो ऑब्जेक्टिव फेल हो जाएगा। ऑब्जेक्टिव यह है कि इससे फायदा हो, नेशनल यूनिटी मजबूत हो। लेकिन अगर कोई चीज आप जबरदस्ती करेंगे और करोड़ों लोग उससे नाराज होंगे तो उससे नेशनल यूनिटी मजबूत नहीं होगी। एक बात और दो बातें करके खत्म करूंगा, फिर डिस्कशन होगा, वैसे बहुत बोल सकते। सपोज करिए कि ऑल द लॉज आर नॉट गुड, हिंदू लॉ इज नॉट गुड, मुस्लिम लॉ इज नॉट गुड, क्रिश्चियन लॉ इज नॉट गुड, अदर लॉज आर नॉट गुड, एंड यू वॉन्ट टू चेंज इट, ओके चेंज इट, वेयर इज द मॉडल? There is no model so far. Nobody has given any model of uniform civil code. Because there is so much disparity throughout India, even in one state, the eastern part is saying something, western part is saying something. South India mein bahut achhi marriage hoti hai, Tamil Nadu aur Andhra mein, mamu ki bhanji se. Marriage with this. Best marriage with that. Who will accept this marriage in North India? In UP, Bihar, Bengal, Delhi, Rajasthan, Himachal. Nobody will accept it. Isi tarah se there are many contradictions. So far, nobody has given a model uniform civil code. Suppose you say, ki why you invited Professor Shaghi Samdani from Aligarh University? He is not a good speaker. Okay, I may not be a good speaker. But when you brought another person, then the same person said, oh, no, no, Shakil Saab was very good. At least he knew how to speak. He knew how to dress himself. He was giving arguments. His voice was clear. His net was perfect. Everything was, no, we don't need it. Ye toh bahut hi bekaar aadmi hai. Isse toh kapda bhi pehenna nahi aata. Isse toh bolna bhi nahi aata. Isse toh argument karna bhi nahi aata. इसे तो उर्दू भी नहीं आती, इसे तो हिंदी भी नहीं आती, इंग्लिश का तो सवाल ही नहीं, इसे नहीं चाहिए। तो अनलेस वी हैव, व्हाट आई वांट टू से माय डियर फ्रेंड्स, अनलेस वी हैव ए मॉडल कोड, जब तक उसका मुतबादिल ना हो जाए, उसका विकल्प ना हो जाए, तब तक ये बहस बेमानी है। एक विकल्प आना चाहिए, विकल्प आएगा, डिस्कशन होगा, डिबेट होगी, अगर कंसेंसस सारी कम्युनिटी का बनता है तो जो इनइक्वलिटी मैन और वीमेन के बीच में है उसको दूर किया जाएगा। लेकिन तब तक तो हम कोशिश करें ना, वी शुड ट्राई टू बिल्ड ए कंसेंसस, हम कंसेंसस बनाने की कोशिश करें, हम इस बात की कोशिश करें कि कंसेंसस बने। और अगर कम्युनिटीज तैयार हैं, एक और बात मैं कहूँ,
सुप्रीम कोर्ट की बात तो हमने आपको बतलाई दी, अब आप आइए लॉ कमीशन। सबसे बड़ी चीज होती है कि छोटी चीज होती है? आकाश साहब, लॉ कमीशन तो सबसे बड़ी चीज है इंडिया में। लॉ कमीशन रिकमेंडेशन देती है। अब सुनिए, एक सचिन गौड़ हमारे स्टूडेंट हैं, थैंकफुली लेक्चर कह रहे हैं बेचारे, ये कोई और बहुत खुशी की बात है कि आपका ये वेबिनार बहुत ही अच्छा है। वेल्सन इग्नाई भी है कोई, यस्मीना खातून भी है कोई, इत्तेफाक से नाम पड़ गया मैंने। अब देखिए मैं बताऊँ आपको एक चीज, जहरा रिजवी भी हैं, ऑल द गुड वेरी इंफॉर्मेटिव सेशन है, तालिया महविश हैं, मिथुन सरकार हैं, बहुत अच्छा लगा सर, ये भी आप ही के आसान के होंगे, मायलका अब्रार हैं, ग्रेट सेशन, अधिकांशा सिंह बेस्ट ओरेटर ऑफ एमयू, तानिया पांडे रियली इनलाइटनिंग, चलिए सब ठीक बातें पढ़ लेंगे हम। सचिन गौड़ हैं, बहरुल इस्लाम हैं, आप क्या के हैं, मिथुन सरकार हैं, एहसान अग्रवाल हैं, अल्टीमेट सेशन सर, चलिए ठीक है, थैंक यू वेरी मच, पार्थ मिश्रा हैं, क्लियर व्यू पॉइंट, सोनिका केवट हैं, वेरी इफेक्टिव स्पीच, अंकिता विश्वकर्मा, ये सब आपकी तरफ के लोग हैं क्या साहब? आसाम के बच्चे हैं ये, दे आर ऑल फ्रॉम आसाम, बंगाल एंड ईस्टर्न पार्ट। अर्जुन वर्धन है, इट इज वंडरफुल, जाउलक आई फील लकी टू बी द पार्ट ऑफ, इब्राहिम रीगी इज फ्रॉम ईरान, हेबा जहीर इज फ्रॉम एएमयू, शी इज डूइंग एलएलएम, शी इज अ वेरी गुड स्टूडेंट। तो फायजा जावेद रियली इंफॉर्मेटिव, चलिए आप लोगों को बाद में देखेंगे। अब मैं जो बात आखिरी बात बताने जा रहा हूं डिस्कशन, लॉ कमीशन हैज गिवन एसेट ऑन 31st August 2018, सफदर अली, वसीम अहमद, लॉ कमीशन ने क्या कहा है, आई विल जस्ट रीड इट, दो ही पैराग्राफ है, दो ही सेंटेंस है। द लॉ कमीशन हैज अर्ज द लेजिस्लेचर टू विद इन कॉमास टू फर्स्ट कंसीडर इक्वलिटी विद इन कम्युनिटीज, इक्वलिटी विद इन कम्युनिटीज बिटवीन मैन एंड वीमेन रादर देन इक्वलिटी बिटवीन कम्युनिटीज। गौर करिए क्या कहा है, लेजिस्लेचर टू फर्स्ट कंसीडर इक्वलिटी विद इन कम्युनिटीज, कम्युनिटी के अंदर इक्वलिटी को आप कंसीडर करें, बिटवीन मैन एंड वेमेन रादर देन इक्वलिटी बिटवीन कम्युनिटीज, एक बात। और दूसरी हमारे मतलब की सुनिए, जिस भी पॉइंट को मैं लेके चल रहा हूं, सबमिटिंग ए कंसल्टेशन पेपर ऑन रिफॉर्म इन फैमिली लॉज, एक कंसल्टेशन पेपर है फैमिली लॉज, द कमीशन हैज डेल्ट विद द लॉज दैट आर डिस्क्रिमिनेटरी, यहां तक तो ठीक है, रादर देन प्रोवाइडिंग ए यूनिफॉर्म सिविल कोड विच इज नाइदर नेसेसरी नॉट डिजायरेबल एट दिस स्टेज। ये लॉ कमीशन कह रहा है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है नाइदर डिजायरेबल है नाइदर नेसेसरी, नाइदर नेसेसरी। अब बताइए, अब पॉलिटिशियंस को देखिए क्या कहते हैं, लॉ कमीशन ऑफ इंडिया इज सेइंग यूनिफॉर्म सिविल कोड इज नाइदर नेसेसरी नॉट डिजायरेबल, नहीं जरूरी है ना इसकी जरूरत है। और वो कह रहा है कि विद इन कम्युनिटी मेन एंड वीमेन इम्पैरिटी करें, अगर हिंदू कम्युनिटी में मेन वीमेन में दिक्कत है, औरतों को कम हिस्सा मिल रहा है कम राइट्स है दीजिए, मुस्लिम्स में कम है तो दीजिए, क्रिश्चियंस में कम है तो दीजिए, न कि सारी कम्युनिटी के अंदर बराबरी पैदा करें, क्योंकि जब अपने घर के अंदर बराबरी, जब सारे घर में बराबरी हो जाएगी तब घरों की बात होगी, अभी तो विद इन हाउस विद इन कम्युनिटी विद इन फैमिली की बात हो रही है कि औरत और मर्द को बराबर करें। और एक आखिरी बात ध्यान में आ गई, आखिरी बात यह आ गई कि ये ठीक है कि इन प्रिंसिपल यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू नहीं हुआ, दिस इज करेक्ट, दिस इज करेक्ट दैट यूनिफॉर्म सिविल कोड हैज नॉट बीन इंप्लीमेंटेड इन टोटो, बट बाय मेनी लेजिस्लेशंस बाय मेनी जजमेंट्स ऑफ सुप्रीम कोर्ट एंड हाई कोर्ट्स, मेनी थिंग्स ऑफ पर्सनल लॉ, मेनी लॉज ऑफ पर्सनल लॉज हैव ऑलरेडी बीन चेंज्ड, वेदर इट इज मुस्लिम लॉ, हिंदू लॉ, क्रिश्चियन लॉ, सभी जगह बाय द जजमेंट्स ऑफ द सुप्रीम कोर्ट एंड हाई कोर्ट्स एंड बाय सर्टेन अमेंडमेंट्स इन सर्टेन लॉज ये चेंज हो गया है और हो रहा है।
मैं समझता हूँ कुछ बातें और हैं, वो बाद में आ जाऊंगी, आ जाएंगी क्वेश्चन आंसर में. आई एम वेरी थैंकफुल टू दिस अजमल लॉ कॉलेज, हिज प्रिंसिपल मिस्टर मिस्टर अकास, मिस्टर अकास, अजमल लॉ कॉलेज हो जाए, मिस्टर अकास, डॉक्टर एम आर एच आज़ाद, वीर कंजी लाल एकेडमिक डायरेक्टर, अर्पिता दास, शी विल प्रपोज व्हाट आर थैंक्स एंड ऑल अदर पर्संस हु आर एसोसिएटेड विद. आई एम वेरी थैंकफुल टू यू, आपने एक बहुत अच्छा लेक्चर कराया. आई एम थैंकफुल टू द ऑडियंस, टू द स्टूडेंट्स, टू द फैकल्टी मेंबर्स, टू द लायर्स, टू द प्रोफेसर, टू द जजेस, ऑल ऑफ यू हैव जॉइंड दिस. आई एम वेरी थैंकफुल टू. और अब आप जो सवाल वगैरह पूछना चाहें वो चैट बॉक्स में, अक्का साहब आप चैट बॉक्स में से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन चुन लीजिए और दो तीन क्वेश्चन आप मुझे पूछ लीजिए. आई एम रेडी फॉर देट. वाखरो दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन. थैंक यू वेरी मच सर, इट इज वेरी इंफॉर्मेटिव एंड थॉट प्रोवोकिंग सर. थैंक यू वेरी मच. आई ट्राइड माय बेस्ट टू डिलीवर. आई ट्राइड माय बेस्ट. यस यस. So, our vice principal will encode this interactive session. So, please carry on, sir. Yeah, yeah. Thank you so much, sir. It was a very highly informative session. We never had such insights of the Uniform Civil Code as it has been presented by a very deliberate discussion on all the constituent debate assembly topics, the case laws, and the petitions of the law commissions. Now, we'll be moving forward with the webinar session. We will be interacting with our participants. Yeah. The participants who have any questions, to drop their questions in the chat box. The important ones will be passed on to Sakhil Sambhanis also, and to be answered by sir. I request the participants, if you have any questions in regards to this session, please drop down in the chat box. And another thing I want to inform. Shortly, the feedback form will be available in the chat box. So kindly fill up the feedback form. We'll issue you the e-certificate. You yourself select questions, and if you ask few questions, select your questions. Mashood Ahmed, Rashmi Siddiq, they have all commented. Sushila Prashad. आशिक खान, ईजू लली, आशिक सर क्वेश्चन सर, बट योर नेट शुड बी वेरी क्लियर सर. सर आई वुड लाइक टू थैंक यू सकल समदानी सर फॉर योर वंडरफुल डिलीवरेशन एंड थैंक यू अजमल फाउंडेशन एंड कॉलेज ऑफ पद्म लॉ कॉलेज फॉर गिविंग अस दिस अपॉर्चुनिटी सर. सर माय क्वेश्चन इज सर, जो कॉन्स्टिट्यूशन इज द सुप्रीम लॉ ऑफ लैंड सर, क्या सर पर्सनल पर्सनल ऊपर होना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन लॉ के सर? जैसे सर रेस्ट्रिक्शन होना चाहिए. योर क्वेश्चन इज देयर शुड बी रेस्ट्रिक्शन ऑन पर्सनल लॉ. यस सर. ओके, आई गिव यू द आंसर. यू हैव सेड सुप्रीम कोर्ट इज कॉन्स्टिट्यूशन इज सुप्रीम, इज इट करेक्ट? यस सर. यस, द कॉन्स्टिट्यूशन सेज माय डियर फ्रेंड्स दैट when the constitution was implemented on 26 January 1950, the constitution said, provision is already there, that those laws which existed at the time of implementation of the Indian constitution, that will remain in force unless repealed, changed, altered by a competent legislature. यानी 26 जनवरी 1950 को जो भी कानून हिंदुस्तान में लागू था वो तब तक लागू रहेगा जब तक कि उसको कॉम्पिटेंट लेजिस्लेचर रिपील न कर दे, अमेंड न कर दे, चेंज न कर दे, एब्रोकेट न कर दे. तो एज फार एज द पर्सनल लॉ ऑफ द मुस्लिम्स इज कंसर्न, यू माइट हैव हर्ड द नेम ऑफ शरीयत एप्लीकेशन एक्ट 1937. शरीयत एप्लीकेशन एक्ट 1937 exempts Muslims in 9 or 10 matters, that nikah, I mean marriage, dower, divorce, maintenance, parentage, legitimacy, waqf, will, guardianship, and inheritance quarters.
in all these matters, if both the parties, I mean the plaintiff and defendant, they are Muslims, then the Shariat law, that is the laws based on Quran and Sunnah, will be applicable. And so far till date, today is 27th of July 2020, till date no court in India has abrogated, has repealed or changed Shariat Application Act 1937. That's why it is perfectly constitutional to have separate laws for the Muslims where both the parties are Muslims. Next question. दूसरा सवाल कीजिए. इस बीच में पढ़ दे रहा हूं, दीबा खानम का कमेंट आया है, माशूक इकराम का वो आया है, आशिक खान का आया है, एडवोकेट नसर काजिम का आया है, अनम रक्षा का आया है, नीतीश सरकार का आ रहा है, इतने इतने ऑल है प्रेज्ड द लेक्चर एज वेल एज हो जाई अजमल लॉ कॉलेज, सचिन गौड़ का आया है, दरक्षा बारकोटकी का आया है, इब्राहिम रेगी का ईरान से आया है, नीतीश सरकार. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आइए. अक्का साहब आप पूछिए. यू में आस अक्का साहब, एम आई ऑडिबल? यस सर. डू यू फ्रॉम दर्शन बारकोटकी, सर डू यू एग्री दैट ऑल द रिलीजियस denomination should have common grounds for divorce? No, madam, I do not agree. I have already told you that this is not possible. First, you have equality in your religion, in your community. After that, we can talk about equality among all the religions. I mean the relating to the divorce. I have just read it. The law commission, after very thoughtful, law commission ne kya kaha hai, the commission has dealt with laws that are discriminatory rather than providing a uniform civil code which is neither necessary nor desirable at this stage. And they have also said that the commission has urged the legislature to first consider equality within communities. Darshan sahab, isko gaur kariye, ye 30th, इसको नोट करिए, अगस्त 31st 2018 की रिकमेंडेशन है इकोनॉमिक टाइम्स में, टू फर्स्ट कंसीडर इक्वलिटी विद इन कम्युनिटीज बिटवीन मेन एंड वीमेन रादर देन इक्वलिटी बिटवीन कम्युनिटीज. वन मोर थिंग आई विल से दर्शन साहिबा, व्हाई यू आर टॉकिंग अबाउट डिवोर्स? डिवोर्स की बात ही क्यों आए अगर आप ठीक से रहें तो? व्हाई देयर शुड बी डिवोर्स? यू हैव मैरिड अ मैन, ए मैन हैज मैरिड यू, आई मीन ए लेडी. Why situation should come for divorce, for separation? Before marrying, think 100 times, 1000 times, inquire about both the spouses and then marry. Try not to go for divorce. Try to pull on the marriage. Okay, next question. So there was a question by Ashik Khan that will uniform civil code an individual right to freedom, will it infringe an individual's right to freedom of religion? Pardon? Again, repeat question. Ashik Khan is asking, sir, that if uniform civil codes come into scene, will it infringe an individual's right to freedom of religion? Definitely. That's why there is a conflict. That's why there is a conflict. Because suppose a Muslim, from Muslim point of view, I'm saying, suppose a Muslim divorces his wife. According to Islamic law, divorce is complete. But according to some other law, divorce is not complete. Then it means if he is having relation with her wife, with his wife, or living with her, that is illegal according to Islamic law, and the children will be illegitimate. अगर उसके इस्लामिक लॉ से ये नहीं हुआ तो ये हराम काम होगा. अगर वो दूसरे लॉ के हिसाब से चले तो इंडिविजुअल फ्रीडम तो जाएगी. इसीलिए इसका अपोज हो रहा है, एंड दिस अपोजिशन इज फ्रॉम ऑल द कम्युनिटीज, not only from one community or other, all the communities they are opposing. There is no consensus on it. Next question. So, student of our college only, of LLB second semester, she wants to know that what measures should be taken to protect the couples who enter into inter-religion or inter-caste marriages.
There is already a name, my dear. You are a law student. There is already a special marriage act. That is like Uniform Civil Code. Those provisions which you want, which a person wants under Uniform Civil Code, that is available in the, under a special marriage act. All the rights are available: divorce right, property rights, all are available, children right, paternity right, maternity right, everything is there. But how many persons they marry under Indian under special marriage act? Less than 1% person they marry under special marriage act. उसमें कोई शादी करता ही नहीं. यही ये बताता है कि 99% people they are not ready to adopt Uniform Civil Code. Otherwise they would have married under special marriage act. Special marriage act में everything is available. But less than 1% people they prefer to enter into marriage under special marriage act. इसमें स्वाजिदुल इस्लाम साहब का भी कमेंट आया है, पार्थ मिश्रा का है. आप देखिए, इन्होंने स्वाजिदुल इस्लाम साहब ने आर्टिकल 370 पूछ लिया. अरे भाई, टॉपिक के ऊपर पूछा जाता है. आई एम नॉट डिस्कसिंग द होल वर्ल्ड. ओनली यू शुड बी स्पेसिफिक टू द टॉपिक यूनिफॉर्म सिविल कोड. और पूछिए, सवाल पूछिए. Yes, sir. Sir, one question from my side. Yes. Sir, regarding this Islamic law, there is no any particular authority to interpret the law properly. There is no any authority, competent authority to interpret the Islamic law. So sometimes different people has interpret the law differently, and this create confusions among the communities. So if there is a uniform civil code, that confusions will be removed. So what is your point of view in this? My dear friends, you have asked a very pertinent question, very important question. Which is the authority? What is the authority? My dear friend, for the last 1400 years, this Islamic law is going on smoothly in almost all the part of the world. There are established interpreters of the Quran. Established interpreters of the Quran. There are six important books of Hadith. Sahih Sitta, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Ibn Majah, Abu Dawud, Tirmizi. All these six books, they are available. And on the basis of those books, the Mujtahideen are the interpreters, the scholars of Islam, the jurists, they have developed law. They have developed, and on that basis, they are authoritative text. They are available, and generally the courts give their opinion on the basis of those important books. Of course, you are right that this should be codified. And Alhamdulillah, Al India Muslim Personnel Board, few years back, they have codified this Muslim law. And the work is going on, because some sections, some very minor sections of the Muslim society, they have not submitted their answers. Otherwise, 90% of the work is complete, and we will be having a complete authoritative code of Muslim law, which will solve many problems. Otherwise, the courts take into consideration the standard books which are being followed by the Islam, and there are many judgments in the British area. And after that also, that those reputed interpretations, those reputed scholars, those reputed important books should be taken into consideration, which has been accepted by the Muslims as authentic. Thank you, sir. Yes, sir. अब एक सवाल है. नहीं, चलिए, हम बोल रहे हैं, अब तो मूड बन गया है मेरा. एक नीतीश सरकार साहब ने उन्होंने पूछा, सर क्या यूनिफॉर्म सिविल कोड का कोई फायदा नहीं है? नीतीश सरकार साहब, एक बात सुन लीजिए, दुनिया में कोई ऐसी चीज नहीं जिसका कोई फायदा ना हो या कोई नुकसान ना हो. हर चीज के कुछ फायदे होते हैं, कुछ नुकसान होते हैं. लेकिन हमको देखना यह पड़ता है कि फायदा किसमें ज्यादा है, फायदा किसमें ज्यादा. फैमिली तोड़ने में ज्यादा फायदा है, फैमिली को बचाने में ज्यादा फायदा. समझे कि नहीं आप?
फायदा कुछ ना कुछ तो जरूर होगा, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को आप रखिए, यू शुड कीप इन माइंड द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन, हु आर यू टू इंटरप्रेट, से फायदा है कि नहीं है. जो कॉन्स्टिट्यूशन इज देयर, आर्टिकल 44 इज देयर, जजमेंट्स ऑफ द सुप्रीम कोर्ट आर देयर, लॉ कमीशन्स रिकमेंडेशंस आर देयर, एंड द डिबेट इन द कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली इज देयर. यू गो थ्रू दैट. यू आर नॉट द पार्लियामेंट. यू कैन नॉट स्पीक ऑन बिहाफ ऑफ 130 crore पीपल. अभी मैंने आपको बताया कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में द लॉ कमीशन ऑफ इंडिया इज सेइंग इट इज नाइदर नेसेसरी नॉट डिजायरेबल. अभी जरूरत नहीं है इसकी, अभी विद इन कम्युनिटी ठीक करिए. फायदा तो कुछ ना कुछ है, नुकसान ज्यादा है फायदा कम है. नेक्स्ट क्वेश्चन मैं टेकअप कर रहा हूं. मौसमी लाहौन, हाउ टू ब्रिंग इक्वलिटी अमंग कम्युनिटीज, व्हाट शुड बी द इनिशिएटिव अकॉर्डिंग टू यू सर. देखिए ऐसा है, these directive principles of state policy, they are for the good governance of the country. वो government के community के country के good governance के लिए. And many provisions of the directives have already been implemented by the government. Equal pay for equal work, compulsory education up to 14 years, free education for the girls, protection of the environment. There are hundreds of things, maternity relief, so many things are being done. सब चीजें हो रही हैं, लेकिन India is a vast country. It will take some time. आप ऐसे सोचिए कि जब हम लोग इंडिया में आजाद हुए थे तो at that time हमारी आबादी we were 33 crores. Now we have at least four times, more than four times, 130 crores. We have progressed a lot. We have done a lot of things, but still we have to do many things. सोशल चेंज, इकोनॉमिक चेंज ओवरनाइट नहीं होता, इट टेक्स टू मच टाइम. हम भी जिम्मेदार हैं, हम कैसी गवर्नमेंट चुनते हैं. इलेक्शन के वक्त हम सारे इश्यूज को भूल के दूसरे इश्यूज पे आ जाते हैं. हमारी गलती नहीं है क्या ये? वी आर ऑल्सो रेस्पॉन्सिबल. हम इलेक्शन के वक्त ये कहां देखते हैं कि बीच में आप मेरी तारीफ सब लोग करेंगे. अभी कितने लोग इसको देख रहे हैं, मैं इलेक्शन लड़ूंगा मेरी जमानत जब्त हो जाएगी. इसलिए कि एक आदमी होगा उसके पास पैसा होगा, वो दबंग होगा, उसके पास पावरफुल लोग होंगे, उसका क्लाउट होगा, उसकी कम्युनिटी ज्यादा होगी, वो उसको वोट दे देगी. वो सलाहियत नहीं देखेगी शकील समदानी की, वो नहीं देखेगी शकील समदानी साहब ईमानदार आदमी है, वो नहीं देखेगी शकील समदानी साहब प्रोफेसर है, वो नहीं देखेगी कि ये अच्छे आदमी है, वो देखेगी कि उसका कौन आदमी है जो उसका थानी में काम करा दे, जो मोहल्ले में काम करा दे, जो करा दे. तो मेरे अजीज साथियों, इसके लिए पूरा पॉलिटिकल सिस्टम के साथ साथ हम भी जिम्मेदार हैं. अगर कोई इंप्रूवमेंट ज्यादा नहीं हो रहा है तो वी आर आल्सो रिस्पॉन्सिबल. एक दो सवाल और ले लें. तुहीना चौधरी, अस्सलाम वालेकुम सर, माइने क्वेश्चन इज डज नॉट द अबॉलिशन ऑफ रिलीजियस पर्सनल लॉज विल सर्व द पर्पस एंड गोल्स इक्वेशन. विदिशा गोगुल, हाईली इंसाइटफुल सेशन सर, सुपरलेटिव इन ऑल एस्पेक्ट्स, थैंक यू सर, इट इज ए डिलाइट टू हीट फ्रॉम. खुशीदा बेगम, सर वी हैव नोन दैट यूनिफॉर्म सिविल कोड मींस क्रिएटिंग ए वन लॉ फॉर ऑल द रिलीजन, सो मेनी क्वेश्चंस इज दैट हाउ इम्पोजिंग यूनिफॉर्म सिविल कोड विल अफेक्ट. अब सुन लीजिए इनका सवाल. ये जो है खुशीदा बेगम है, सुनिए एक बात तो भूल ही गए, ये सब जो सवाल आ रहे हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड के लिए, टेल मी हाउ मेनी लॉज आर यूनिफॉर्म. क्रिमिनलाइज यूनिफॉर्म, सीआरपीसी यूनिफॉर्म, सीपीसी यूनिफॉर्म, टैक्सेशन लॉज आर यूनिफॉर्म, डावरी एक्ट इज यूनिफॉर्म. देर आर हंड्रेड्स ऑफ लॉज, हंड्रेड्स, दे आर यूनिफॉर्म. वेदर यूनिफॉर्मिटी इज साइने को आर नॉन, आई मीन एसेंशियल फॉर इंप्रूवमेंट. 1965 में देर वॉज ए डावरी एक्ट, डावरी प्रोविजन एक्ट, पूरे इंडिया में लागू है वो. क्या डावरी रुक गई? दिस इज नॉट नेसेसरी दैट इफ एनी लॉ इज यूनिफॉर्म फ्रॉम कश्मीर टू कन्याकुमारी दैट विल इंप्रूव द सिचुएशन. दिस इज ए मिथ दैट मे इंप्रूव सिचुएशन, मे नॉट इंप्रूव सिचुएशन. पूरा इंडियन पिनल कोड है, बहुत अच्छा अमेंडमेंट हो रहा है. क्राइम रुका या बढ़ा? डावरी डेथ कम हुई है? बढ़ी? टैक्सेशन चोरी बढ़ी है? घटी?
All these are the uniform. So my dear friends, what I want to say that uniformity is not necessary for improvement. It may improve, it may not improve. तो ये मत समझिए कि अगर यूनिफॉर्म फील कोड हो जाएगा तो जन्नत हो जाएगा हिंदुस्तान और हम सब लोग रहेंगे. वी आर ह्यूमन बींग्स, प्रॉब्लम विल ऑलवेज अकर, प्रॉब्लम विल ऑलवेज अराइज. वी हैव टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स. सारे लॉज जो हैं वो यूनिफॉर्म में, एक छोटे सी चीजों को, मैरिज, डावर, डिवोर्स, इन 8 और 10 चीजों को छोड़ के 99.9% केसेस लॉज आर यूनिफॉर्म. तो क्या उससे इंप्रूवमेंट हो गया? मैं तो नहीं समझता. कि हजारों करोड़ रुपया लोग लेके भाग रहे हैं. टैक्सेशन लॉ बहुत स्ट्रिंजेंट है, दे आर यूनिफॉर्म. बड़े बड़े मर्डर्स हो रहे हैं, इंडियन पीनल कोड यूनिफॉर्म. सीआरपीसी है, 20-20 साल तक लोग ड्रैगन करते हैं केसेस, 30-30 साल तक है, सीआरपीसी सेम यूनिफॉर्म. तो यूनिफॉर्मिटी डजंट मीन देयर सिचुएशन इज इंप्रूव. चलिए एक दो सवाल और पूछ लीजिए आकाश साहब, या हम ही देख लें. ये है भाग्य लक्ष्मी साई का, वेरी इंफॉर्मेटिव सेशन. हम पढ़ दें तो कोटेशन, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है आकाश साहब? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? नहीं सर. सोनिका केवट का सवाल है, बहुत लंबा सा है. मुशफिक अली है, सर इस सीए एक्ट कॉन्स्टिट्यूशनल, सीए कॉन्स्टिट्यूशन अभी कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है. तो अजीब अजीब सवाल लोग पूछते हैं. सोनिका केवट, बहुत सारी चीजें हैं सर. आगे पीछे करो. कॉर्नल समीर कंजीलाल, शबी तमन्ना खान, दे हैव ऑल क्वेश्चंस. देयर आर अबाउट 150 क्वेश्चंस. सलमा यास्मीन, अब्दुल आदिल, मुशफिक अली, और करीब पीछे करिए और कर लो और देखो. दृश्मिता गोगोई, तुहिना चौधरी, विदिशा गोगोई, तानिया पांडे, नायलका, ये हमारे यहाँ के हैं. स्वाजिदुल इस्लाम, नसर काजिम, नीतीश सरकार, मौसमी लाहौन. कर्नल सर ने क्वेश्चन किया सर, ये थोड़ा किसने? हम लोग कर्नल सर, समीर कंदीलाल सर. क्या नाम, पूरा क्या नाम बताया? कर्नल समीर कंदीलाल, रिटायर्ड. हम लोग जी डायरेक्टर साहब, प्लीज. यस, यू प्लीज आस्क क्वेश्चन. यस डायरेक्टर साहब, प्लीज आस्क. सर, मे आई रीड आउट द क्वेश्चन सर? या सर, एक्चुअली कर्नल सर हैज पुट अप अ क्वेश्चन दैट इज देयर एनी पॉसिबिलिटी ऑफ दिस कमिंग इनटू प्लेस, दिस यूनिवर्सल सिविल कोड. इफ सो, व्हाट कुड बी एनी लाइकली टाइम फ्रेम, लाइक ए टाइम फ्रेम वाज सेट बाय द सुप्रीम कोर्ट अबाउट बाबरी मस्जिद एंड अ डिसीजन वाज बीइंग गिवन. सो ही वांट्स टू नो इफ देयर इज एनी पॉसिबिलिटी ऑफ दिस कमिंग इनटू प्लेस, एंड इफ इट इज देयर, व्हाट कुड बी द लाइकली टाइम फ्रेम ऑफ दैट. वेरी गुड क्वेश्चन कर्नल साहब. देखिए ऐसा है, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू that the Supreme Court in two decisions, 1997 decision and 2000, Ahmedabad Women Action Group case, 1997, and Lily Thomas case has very clearly stated that the remedy does not lie in the Supreme Court. It lies in the Parliament. Number two, in many cases, due to the efforts of Supreme Court, the judgments, pressure of the jurist, as well as amendments in certain laws, criminal law, other laws, many things have already been covered which are uniformly applicable to all the persons. Many things have already been covered. The name is not there that this is a uniform Supreme Court, but many things have been covered under the judgments, by the judgments of the Supreme Court. अब जैसे आप देखिए, फॉर एग्जाम्पल डिवोर्स का मामला, प्रॉपर्टी का मामला है, रेप का मामला है, कस्टडी ऑफ द चिल्ड्रन का मामला है, मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट्स का मामला है, एलिमनी है, मेंटेनेंस ऑफ डिवोर्सी है, बहुत सारी चीजें वी हैव ऑलरेडी कवर्ड बिकॉज वी हैव स्पेशल लॉज. इन स्पेशल लॉज आर एप्लीकेबल टू एवरीबडी, नॉट ऑन द बेसिस ऑफ कम्युनिटी. Through special laws, many things which the government wanted to cover under Article 44 have already been covered by the decisions of the Supreme Court and by the special legislations or acts.
और कोई टाइम फ्रेम नहीं है। जैसे जैसे सोसाइटी ग्रो करेगी, कम्युनिटीज पढ़ती जाएंगी, लड़कियां पढ़ती जाएंगी, लोग असर्टिव होते जाएंगे, इकोनॉमिक कंडीशन अच्छी होगी, सोशल कंडीशन अच्छी होगी, ऑटोमेटिक सही चीजें हो जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल, इफ ए गर्ल इज ए पीएचडी स्टूडेंट, शी हैज डन पीएचडी, शी इज असिस्टेंट प्रोफेसर, आर सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, आर ए जज, आर शी इज मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, मेंबर ऑफ असेंबली, हाउ कैन यू deprive her of her right? You cannot do, because she will assert, she will go to court and fight for that. So for uniform civil code, education is must, economic parity is compulsory, all these things are necessary. The law does not work in vacuum, puri situation uski law ki hoti hai, mahol law ka banta hai. Ab America mein you have seen, in USA एक आदमी के पैर रख के गर्दन पे मार दिया गया, दुनिया के बहुत से मुल्कों में दर्जनों लोग मार दिए जाते हैं, डजन्स ऑफ पीपल आर किल्ड, इन सीरिया अबाउट 1 मिलियन पीपल वर किल्ड बाय बशार अल-असद, द डिक्टेटर ऑफ 21st सेंचुरी, 1 मिलियन पीपल हैव बीन किल्ड, चले जा रहे, कोई पूछने वाला नहीं, बिकॉज ऑफ द राइवलरी ऑफ यूएसए, यूरोप, रशिया, चाइना, दैट इज गोइंग ऑन, 1 मिलियन, 10 लाख लोग मर गए, सिचुएशन वहां है। तो देखिए, जहां पर डेमोक्रेटिक सेटअप होगा, जहां लोग पढ़े लिखे होंगे, इकोनॉमिक पैरिटी होगी, फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन होगा, वहां ये सारी चीजें पॉसिबल है। और मेरे मुल्क में काफी हद तक, आवर कंट्री इज डेवलपिंग डे बाई डे, इट इज ए वेरी बिग कंट्री, बट बहुत अच्छा सिस्टम है, और काफी हद तक मोस्ट ऑफ द लॉज, मोस्ट ऑफ द पैरिटी बिटवीन मेन एंड वीमेन हैव ऑलरेडी बीन अचीव्ड, एंड वी डू होप दैट इन फ्यूचर ए यूनिफॉर्म सिविल कोड टाइप सिचुएशन विल इमर्ज। नो टाइम फ्रेम कैन बी फिक्स बाय एनीबडी, नाइदर बाय द सुप्रीम कोर्ट, नॉट बाय द पार्लियामेंट, नॉट बाय अस कर्नल साहब। ओके, आई थिंक नाउ टेक वन क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन, एंड वी विल वाइंड अप। I have already spoken about 1.5 hours. Yes, sir. Sir, we have a question from Bhagyalakshmi Saikia. She is a faculty of our law college. She is asking that, sir, as you have mentioned that the Commission of India itself considers that universal civil code is not necessary and desirable, then what is the importance of Article 44? Do you think Article 44 should be amended? No. Amendment? Why amend it? That is the part of directive principles of state policy. That must be in there. उसको रहना चाहिए। जब सिचुएशन ऐसी होगी, जब गवर्नमेंट विच यू हैव इलेक्टेड, अगर गवर्नमेंट ये समझेगी कि जरूरत है, तो द गवर्नमेंट विल डू इट, इट शुड नॉट बी स्क्रैप्ड। व्हाई शुड बी? अंबेडकर साहब हिमसेल्फ सेड दैट द डिमांड शुड कम फ्रॉम विद इन द कम्युनिटी, देयर शुड बी कंसेंसस अमंग ऑल द कम्युनिटीज, आफ्टर दैट दिस यूनिफॉर्म सिविल कोड विल बी अप्लाइड। तो अब तो अच्छा खासा तो अप्लाई हो गया है भाई। अच्छा भाई, आपकी एज कितनी? शादी की एज सेम है, मैरिज की एज सेम है, मेंटेनेंस एक ही तरह से सबको मिल रहा है, डाइवोर्स के प्रोविजन अच्छे खासे सेम है, सैलरी आपको एक जैसी मिलती है, वर्किंग आवर्स एक जैसे हैं, दुनिया के हिंदुस्तान के हर पार्ट में जाने की इजाजत है, तकरीबन सभी चीजें तो हो रही हैं। Why should it be scrapped? It is a part of the constitution. This is very important. It should not be scrapped. Lekin, this is not a fundamental right. Remember, law ke student ye bhool jate hain. They merge fundamental rights with uniform, directive principles. Directive principles is not, if there is a clear, freedom of religion bhi to hai wahan par. Article 25 is there. If there is a clash between Article 25 and Article 44, then Article 25 shall prevail. Law ko padhiye pehle. To clash agar yahan par ho raha hai, to chalega. Ye bilkul zaroor theek hai. Constitution ka part hai. Aur 70 saal se hai, to problem kya hai? For the last 70 years, it is in the Constitution, and governments are trying their best to do it. हम समझते हैं कि at least 50-60% Uniform Civil Code has already been covered by special legislations, by the judgments of the High Courts and Supreme Court.
सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सी चीजें ऑलरेडी सही कर दी, हमारे जजेस आर सुप्रीम कोर्ट दे आर वेरी वेरी वेल अवेयर अबाउट द सिचुएशन, दे आर वेरी सेंसिटिव अबाउट यूनिफॉर्म सुप्रीम कोर्ट एंड दे हैव ट्राइड देयर बेस्ट टू गिव यू द मैक्सिमम। ये ग्रेजुअल प्रोसेस होता है, लॉस एक दिन में चेंज नहीं होते। तो आई थिंक दिस क्वेश्चन आंसर सेशन इज ओवर। अक्का साहब। यस सर। सर देयर आर मेनी क्वेश्चंस, वुड यू लाइक टू टेक सर अनदर वन टू? वन लीजिए, यू कैन टेक वन क्वेश्चन। सर देयर इज अ वन क्वेश्चन फ्रॉम आवर स्टूडेंट सभी तमन्ना खान। Would Uniform Civil Code aid in addressing the problem of denial maintenance or insufficient maintenance to women upon divorce? Already you are getting maintenance. Already, even more than that. Have you read how many articles are? Do you know the provision of maintenance under Article 25 CRPC? Please tell me. Go and read. Every woman, including Muslim women, they are getting maintenance at par with their Hindu women. They are getting. अब तो इतना maintenance मिल रहा है कि आप सोचिए से, you can't imagine. Go and read judgments. In the last 20 years, the Muslim women, they are getting maximum maintenance after divorce. But the problem is that the people do not read. Go and read. And tell me tomorrow how much they are getting. They are getting too much maintenance, more than sufficient. Go and read and tell me tomorrow. Akka sahab, give her my phone number and ask her to read it from today till tomorrow. Then talk to me. They are getting too much maintenance at par with Hindu women, other women, Christian women. They are Muslim women. They are also getting maintenance after the passing of Muslim Women Protection of Rights and Divorce. Yes sir, it is a assignment for her sir. और बताइए और सवाल पूछिए। You may ask. There is one Imran Khan साहब है, ये कोई तुहिना चौधरी, नजबी खान, they have comment. फायजा जावेद, very delightful session. रिया दास, thank you sir. थैंक यू सो मच। शेवन तबदार, थैंक यू सो मच। फायजा जावेद, डिलाइटफुल सेशन। मैजबी खान, रिया दास, बहुत है जी। और एक सवाल पूछ लीजिए, चलिए फैकल्टी या स्टूडेंट का कोई हो। सर वन सर, आई हैव अ क्वेश्चन। राहुल गुप्ता सर। राहुल, अच्छा ठीक है राहुल, सब बताइए। यस सर। सर मेरा सवाल ये है कि अगर मान लीजिए किसी भी एक पॉइंट पे अगर यूसीसी आ गया तो हमारे देश का जो मल्टीकल्चरल आइडेंटिटी है वो उसके लिए क्या खतरा पैदा नहीं करेगा? यही सब चीजें हैं जो नहीं आ पा रहा। दीज आर द थिंग्स, दैट्स व्हाई इट इज नॉट कमिंग, दैट्स व्हाई पार्लियामेंट इज अनेबल टू पास इट। माय डियर, यू हैव सिलेक्टेड 545 पर्सन, दे आर अनेबल टू डिसाइड. There are many things with other things, issues within issues. That's why it is not feasible to implement uniform civil code, and that is affecting only 1% laws. 99% laws, they are uniform. Only laws related to civil code, marriage, dower, divorce, parental legitimacy, 99% laws, they are uniform. So it will affect, you are right, it will affect all these things which you have said, it will affect definitely, and that is the reason that any government, whether that is Congress government, coalition government, UDF government, they are unable to discuss it, they are unable to implement it. There are so many implications of implementing uniforms, but already we have achieved about 50-60% uniforms in court through the judgments of the courts and special legislation. Mashood Ahmed, वाहिदुर रहमान, इब्राहिम रीगी, अक्सीर अहमद, वाहिदुल इस्लाम, नासिरुद्दीन, आर्ची अग्रवाल, आफरीन सुल्ताना, मायलका अब्रार, फसीह गौहर,
Ahmed Jubair, all these persons, they are congratulating about this lecture. Harun Ali, thank you, sir. बहुत हैं, there are more than about. तो ठीक है साहब, हो गया. I think it's okay. Now I would like to conclude the whole session. I would like to say, as far as this topic is concerned, I am very thankful to the Ajmal Law College Hojari, its principal Mr. Akkas Ali, the entire board of management, organizing committee, that they gave me an opportunity to discuss a very important issue. Although this issue is a constitutional issue, but politicians, they have misused this provision and they tried to get the votes through this article 44. This is very unfortunate. As far as article 44 is concerned, in many ways, through the judgments of the courts, through special legislations, the government and the judges, they have implemented many things which are uniform in nature. As far as implementation is concerned, it is directly not possible because it comes into clash with the freedom of religion, that is Article 25. And already in Article 37, the Constitution provides that if there is a conflict between Part 3rd of the Constitution and Part 4th of the Constitution, that is fundamental rights and uniform and active principles, then Part 3rd shall prevail. जब ये बात है तो ये है, और उसके अलावा in many cases, especially Ahmedabad Women Association case and the Lily Thomas case, the Supreme Court has held that the remedy doesn't lie in Supreme Court, it lies elsewhere, that is the legislature, that is the parliament. Parliament को इसमें करना है, और जाहिर है कि as far as the time frame is concerned, but it will be implemented, nobody can guess, nobody can say. As I have already told you that about 50-60% in cases, uniformity has been achieved by the Supreme Court, by the legislature. So I think it's over. I am always available. You can talk to me on phone. You can take the phone number from Akkas Ali, but you should read first. Only questioning is not sufficient. First read those provisions, then if you have any questions, you can ask. If you start asking question without knowing law, without knowing question, without knowing constitution, so it will be worthless, useless and fruitless. First read what is the constitution, what are the above uniform civil, for example, you are saying uniform civil code. Why you are not saying that the prohibition of liquor is also in uniform civil code, in the active principle. Prohibition of liquor, I just tell you, article 47 deals with the 47 or 48 deals with the prohibition of liquor. How many of you are bothered about prohibiting liquor? Nobody is bothered. Nobody says that due to liquor, about 4 lakh people are killed in India. 4 lakh. In most of the accidents, the majority who perish in the accident, they were drunken persons. They had consumed alcohol. That is also a part of the active principle. Why you only ask for worried about uniform civil code? Why you are not worried by article 47 or 48, consumption of liquor? Why you are not worried? Due to the alcohol, due to the liquor, domestic violence arises. Millions of women, poor women, village women, deprived sections of women, they are beaten by their husbands, their in-laws, their brothers, their fathers. Have you ever discussed it? Why government is not taking action? Why not prohibiting consumption of liquor? Gandhiji also desired it. Article 47 says that. I would like to read this. I would like to read Article 47. Dekhiye, Article 47 says that
the state shall regard to the raising of the level of nutrition and the standard of living of its people and the improvement of public health as among its primary duties, and in particular the state shall endeavor, yahan se gaur kariye, the state shall endeavor to bring about prohibitions of the consumption except for medicinal purposes of intoxicating drinks and drugs which are injurious to health. Bataiye aap mein se 150 or 200 persons question kar rahe hain, why you are not questioning about alcohol? This is also the one of the directive, article 47 says that सबसे ज्यादा वायलेंस, डोमेस्टिक वायलेंस, औरतों की पिटाई, एक्सीडेंट्स, मर्डर्स, क्राइम्स, निर्भया का केस हुआ था, यू माइट हैव हर्ड, सब जानते हैं, निर्भया के केस में ऑल द फोर और फाइव अक्यूज दे वर ड्रंक, शराब पी हुई थी, नशे में थे और इतना हीनस क्राइम किया उन्होंने. व्हाई डोंट यू ऑर्गेनाइज ए सेमिनार ऑन आर्टिकल 47? आई आस्क ऑल ऑफ यू, ऑल द वीमेन, व्हाई डोंट यू आस्क the government to prohibit liquor? Because government gets thousands and thousands and thousands of crore rupees as exchequer, as tax. Ab usko bhi uthaiye, why you just single out article 44? From 36 to 51 there are about 20 articles a b c d karke 20 se bhi zyada hain, discuss all those provisions, only 44. मैं ऑलरेडी आपको बता रहा हूं कि 44 में 50-60% ऑलरेडी अचीव हो चुका है, बाकी 40% की लड़ाई होती रहेगी, इस तरह के डिस्कशन होते रहेंगे और जब स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन, सारी चीजें सही हो जाएंगी तो ये भी ग्रेजुअली ठीक हो जाएगी. ठीक है साहब, मुतमईन हुए आप? आर यू सेटिस्फाइड? जो साहब बोल रहे थे बताइए, आर यू सेटिस्फाइड विद दैट माई आंसर? ओके अक्का साहब, बैडुल इस्लाम एडवोकेट अनम रक्षा सबमिटेड द फीडबैक. थैंक यू सर फॉर वंडरफुल लेक्चर एंड अजमल लॉ कॉलेज फॉर ऑर्गेनाइजिंग द लेक्चर सीरीज. रुमाना बेगम चौधरी फीडबैक है. बैडुल इस्लाम ऊपर से मेनी टाइम्स ये आ गया. मालिका अबरार, जियाउल हक, आशिक खान, भाग्यलक्ष्मी सैकिया, अंतिका चांद, चंद अकंद, अंकिता विश्वकर्मा, इमरान खान, रश्मि सिद्दीका, अंजाउल हक, अफसाना बेगम, नहजबी खान, शहनाज अहमद, राश्री दास, माशूक इकराम, सैदुल महफूजुल हुरमल, फायजा जावेद, दीपांकर भौमिक. चलो ऊपर चलो. मिथुन सरकार, मालिका अबरार, ग्रेट सेशन सर. अधिकांशा सिंह, तानिया पांडे, सचिन गौड़. और आगे चलो. विल्सन इंगजाई, सफदर अली, अस्सलाम वालेकुम सर, वेरी इंफॉर्मेटिव एंड फ्रूटफुल सेशन. थैंक्स डीन सर, प्रोफेसर शकी समदानी सर, वसीम अहमद, वेरी इंफॉर्मेटिव सेशन. सचिन गौड, यू आर माय फेवरेट प्रोफेसर. ओके सचिन, थैंक यू. ताहिल लश्कर, इट इज द डेस्टिनी फॉर दिस सेशन ऑफ मी. पार्थ मिश्रा, आई एम ऑल्सो फ्रॉम एम यू सर. ओके पार्थ. मुदित शर्मा, दिस इज कॉल डिपार्टमेंट ऑफ लॉ एम यू. मिथुन सरकार, असम बंगाल भाई भाई, आसाम बंगाल भाई भाई. शाजी अनीस सर, आई हैव व्यूड फर्स्ट टाइम एंड फील लकी टू बी द पार्ट ऑफ दिस लेक्चर. थैंक्स सो मच सर फॉर दिस इंपॉर्टेंट लेक्चर. आई एम जस्ट यूटिलाइजिंग माय टाइम बिकॉज द वोट ऑफ थैंक्स पर्सन इज नॉट देयर. अंबिया बेगम, थैंक यू सो मच सर फॉर योर स्पीच. महजबीन खान, थैंक यू सो मच सर फॉर दिस इंफॉर्मेटिव सेशन, इट वॉज वेरी इंटरेस्टिंग. मोहम्मद रहमतुल्ला, वेरी इंफॉर्मेटिव लेक्चर, कॉन्ग्रेचुलेशन सर. रहमतुल्ला. दिलताश खानम, थैंक यू सो मच सर फॉर इंस्पायरिंग अस विद योर स्पीच. बैडुल इस्लाम, थैंक यू सो मच सर फॉर योर वैल्यूएबल.
Shahnawaz Malik, mashallah sir, congratulations for such important lecture. Maila Kabrar, thank you for the wonderful webinar, sir. Safdar Ali, Allah aapko shifa de. HK Vlog Girl, Kunja Hazarika, Jorhat Law College student, thank you. Mashood Ahmed, feeling so lucky to have attended such an informative session. Thank you so much, sir. Time pass kar raha just bahut tez miss kar raha Soful Islam Ahmed please Deeba Khanam then Muhammad Nasir Kazim Professor Shakil sir is very clear on universal civic code no questions from my side thanks for delivering such a great lecture after being not well get well soon sir Ameen Mohsina Imtiaz Lashkar नीतीश सरकार एनके अदनान रक्षा हारून अली मोहम्मद अली जौहर यूनिवर्सिटी रामपुर सचिन गौड़ रक्षा बारकोटी सर डू यू एग्री दैट ऑल द रिलीजियस डिनोमिनेशंस शुड हैव कॉमन ग्राउंड फॉर डिवोर्स आई हैव ऑलरेडी स्पोकन ऑन दिस सुधा कर्मकार अजमुल हक सुधा कर्मकार Hazrat Salahuddin from AVU, Assalamu Alaikum. Thank you for delivering a very informative, inspiring deliberation. It is always a pleasure to witness your academic expertise. May Lord Almighty bless you with health, happiness, and longevity. Ameen. Profound regards, Dr. Hazrat Salahuddin, Aligarh Muslim University, India. Anirban Rai, good afternoon, sir. Should there be uniform age for consent for marriage across Saud Alam? Sohaidul Islam. Chalo. तो अब क्या किया जाए अक्का साहब तो देन थैंक यू सो मच सर नाउ मूविंग अहेड विद आवर एजेंडा आई वुड रिक्वेस्ट डॉक्टर अर्पिता दास एकेडमिक इंचार्ज ऑफ बीएलएलबी अजमल लॉ कॉलेज टू रेंडर हर वोट ऑफ थैंक्स ऑन बिहाफ ऑफ द एंटायर अजमल फाउंडेशन फैमिली मैम गुड आफ्टरनून सर एम आई ऑडिबल या यू आर ऑडिबल एंड विजिबल बोथ Visible both. Visible. Good afternoon to the respected, renowned resource person of today's session, Professor Shakil Samdani sir, Principal of Ajmal Law College, Akash Ali sir, Vice Principal sir, Sofiul Ahmed, moderator of today's session, and all my dear colleagues, esteemed participants. I would like to. Thank Principal Sir, who has given me the opportunity to present the vote of thanks of today's session. I, on behalf of the fraternity of Ajmal Law College and Ajmal Foundation, express my sincere thanks to Professor Shakil Samdani Sir for accepting our request and gracing today's session. We are really privileged to have such a renowned academician in our webinar. It will not be wrong to say that he is an ocean of knowledge. I hope that from your knowledge, our participants have various takeaways for today. I express my sincere thanks to Sir for giving an excellent coverage on the topic of Uniform Civil Code. Where he has touched maximum of the articles and demonstrated very well. It was well explained and very clear to the participants which were having various doubts regarding Uniform Civil Code, where he has emphasized on Article 21, 14, 15, 25, 37, and many such articles. Also, he has made five cases demonstrating those in a very clear way. And lastly, ending with his session from Law Commission, where a quote was given, which was very touching one, equality within communities between men and women. So first, which in sociological terms, being a student of sociology, it is said about gender equality. So mainly emphasizing on that we think so much on equality that we are not getting equality. But first of all, as sir said, that first gender equality should be done and then we should think of other equalities.
With that, I would like to thank sir once again and all the esteemed participants for being present in the session and taking our session a very fruitful way. With that, I would also at the end, I would like to just say sir that sir is a very good means he speaks very nicely in shares and shyness. So I would like request, I would say that I would request sir to end the session with a share. Thank you sir. देखिए couplet मैं आपको सुनाता हूँ. I will recite one couplet which is about the efforts. One should not be discouraged by the situation. He should always try to do something. Try to make efforts. Efforts को आपको जारी रखना चाहिए. हालात चाहे जैसे भी हों, आपके अगेंस्ट में हों, आपके खिलाफ हों, लेकिन एफर्ट्स करते रहना चाहिए. और अर्पिता दा आपको एक बात बता दूं कि हमारे यहाँ चूंकि आप समझ नहीं पाएंगे इस शेर को, लास्ट वर्ड उसी पे है कि जब जो हमारा जो हॉलीएस्ट प्लेस मक्का है उसके ऊपर एक किंग ने अटैक किया. ही वॉन्टेड टू डिस्ट्रॉय द मक्का, हॉली सिटी ऑफ मक्का एंड दैट काबा. तो एट दैट टाइम ऑलमाइटी अल्लाह सेंट द बर्ड्स एंड द बर्ड्स किल्ड ऑल द एलिफेंट्स एंड द एंटायर आर्मी. तो उस बर्ड का नाम था अबाबील. द ऑलमाइटी अल्लाह सेंट अबाबील टू डिस्ट्रॉय द आर्मी ऑफ अब्रहा हु वाज गोइंग टू डिस्ट्रॉय मक्का द रिलीजियस प्लेस. तो एफर्ट्स के ऊपर एक शेर में कहूंगा कि प्यास कहती है चलो रेत निचोड़ी जाए. रेत मीन्स सैंड. प्यास कहती है चलो रेत निचोड़ी जाए, अपने हिस्से में समंदर नहीं आने वाला. प्यास कहती है चलो रेत निचोड़ी जाए, अपने हिस्से में समंदर नहीं आने वाला. अपने काबे की हिफाजत हमें खुद करनी है, अब अबाबीलों का लश्कर नहीं आने वाला. गॉड ऑलमाइटी अल्लाह हमेशा नहीं भेजेगा, अपना एफर्ट करनी चाहिए, खुद कोशिश करनी चाहिए. आज अगर मैं यहां बोल रहा हूं तो मैंने मेरा इसके पीछे 30 साल का लेबर है, 30 साल की कोशिश है. ऐसी नहीं आ पहुंच गया मैं. और मैंने आई हैव रिसाइटेड वन कपलेट इन द बिगिनिंग एंड आई एम रिपीटिंग दैट. और वो मैंने पूरा किया कि मैं दिल से बोझा. मैंने कहा था कि मैं बादशाह हूं दिलों का, न शायर हूं मैं लफ्जों का. मैं बादशाह हूं दिलों का, न शायर हूं मैं लफ्जों का. जुबा बस साथ देती है, मैं बातें दिल से करता हूं. मैं दिल से बात की, पूरी कोशिश की कि आप कन्विंस हो जाए. सोशियोलॉजी, लॉ, पॉलिटिक्स, एवरीथिंग मैंने कवर किया और पूरी कोशिश की. तो मैं समझता हूं कि ये शेर सभी के लिए काफी है कि प्यास कहती है चलो रेत निचोड़ी जाए, अपने हिस्से में समंदर नहीं आने वाला. अपने काबा की हिफाजत हमें खुद करनी है, अब अबाबीलों का लश्कर नहीं आने. और बहुत से अच्छे लोग दुनिया में होते हैं, उनको मैं एक शेर डिवोट कर रहा हूं कि उनका काम ऐसा नहीं होता कि फेंक दिया जाए, उनका काम रिमेंबर किया जाता है. जैसे मान लीजिए कोई बड़ा आदमी होता है तो समटाइम्स आई एट्रीब्यूट दिस कपलेट कि मुझको तारीख में महफूज किया जाएगा. तारीख मीन्स हिस्ट्री, इतिहास. मुझको तारीख में महफूज किया जाएगा, मैं सहीफा हूं कोई रोज का अखबार नहीं है. मैं सहीफा हूं कोई रोज का अखबार नहीं. अखबार तो आप फेंक देते हैं, लेकिन कोई डॉक्यूमेंट हो, कोई अच्छी किताब हो, रेयरेस्ट मैन्युस्क्रिप्ट तो रखते हैं. उसी पे शेर है कि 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 मुझको तारीख में महफूज किया जाएगा, मैं सहीफा हूं कोई रोज का अखबार नहीं. तो बहुत बहुत शुक्रिया अर्पिता दा, आप सभी लोग, आपने कहा तो मैंने दो शेर सुना दिए. और keeping the request, it was a very nice share. Applause to you sir, and thank handing you. Over the session to our moderator of today, PPC sir. Thank you so much ma'am for your beautiful vote of thanks rendered on behalf of entire Ajmal Law College and Ajmal Foundation. I will take the privilege to thank Professor Shakil Ahmed Samdani sahab for being present with us and to give us his valuable time. With this, I would take the permission of principal sir to end the session and request the participants to please fill up their feedback form for their e-certificates. Thank you very much. Bahut bahut shukriya. Akka sahab looking very smart. Your tie is very good. Your curtain is very good. Thank you. You should send this type of tie to me. Sure. You are looking very smart. Alhamdulillah. Sir, aapko jo pandemic जो खत्म होगा सर
हाँ मतलब आपको हम लोगों के यहाँ पे आना होगा सर एक बार इंशाल्लाह इंशाल्लाह आई विल कम आपको आज ये प्रॉमिस करना पड़ेगा सर ये ठीक है इंशाल्लाह आई विल ट्राई माय बेस्ट टू कम आई एम आल्सो थैंकफुल टू दिस कंपेयरर आई मीन मॉडरेटर अर्पिता दा ऑल ऑफ यू आई एम वेरी हैप्पी आई एम वेरी सैटिस्फाइड विद लेक्चर जजाकल्लाह खैर वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ओके थैंक यू वेरी मच थैंक यू सर